एक दिन जंगल में हाथी और हाथनी की शादी हो रही थी हाथी का नाम हीरा था और हाथनी का नाम माया दोनों बहुत मोहब्बत करने वाले थे और जंगल के सब जानवरों को उनकी शादी का बहुत इंतजार था शादी की तकरीब बहुत धूमधाम से हो रही थी और सारे जानवर खुश थे लेकिन एक जानवर था जो खुश नहीं था वो था काला कवा काला कौवा हमेशा चढ़ता रहता था और हमेशा शिकायत करता रहता था इसकी सबसे बड़ी शिकायत ये थी कि चिड़िया का नाम प्यारी भी था और वो हमेशा इसके साथ खेलने आती थी लेकिन आज चिड़िया माया और हीरा की शादी में शरीक थी और काला कौवा उदास था काला कौवा प्यारी को मिलने आया और बोला तुम यहाँ क्यों आई हो ये शादी तुम्हारे लिए नहीं है तुम्हें हमारे साथ होना चाहिए क्योंकि हम दोनों बेहतरीन दोस्त हैं प्यारी चिड़िया हंसते हुए बोली काला ये शादी बहुत ख़ास है और हमें अपने दोस्तों की खुशी में शामिल होना चाहिए हीरा और माया खुश हैं और हमें भी उनकी खुशी में शरीक होना चाहिए काला कौवा गुस्से में आ गया और बोला तुम्हारे दिमाग में कुछ नहीं है चिड़िया ये शादी तुम्हें नहीं समझ आएगी और तुम्हें हमारे साथ रहना चाहिए फिर काला कौवा और चिड़िया के दरमियान एक झगड़ा शुरू हो गया जंगल के बाकी जानवरों ने आकर दोनों को समझाया कि हमें एक दूसरे की खुशी में शरीक होना चाहिए और लड़ाई नहीं करनी चाहिए आखिरकार हीरा और माया आ गए और उन्होंने कहा हम सब जंगल के दोस्त हैं हमें एक दूसरे की खुशियों में शरीक होना चाहिए न कि लड़ाइयां करना चाहिए काला कौवा और प्यारी चिड़िया थोड़ी देर के लिए खामोश हो गए फिर काला कौवा बोला शायद तुम दोनों से ही हो हमें अपने दोस्तों की खुशी का एहतराम करना चाहिए इसके बाद सब जानवरों ने मिलकर शादी की खुशी मनाई और जंगल में अमन और मोहब्बत का पैगाम फैल गया काला कौवा और प्यारी चिड़िया ने सीखा कि मोहब्बत और दोस्ती से बड़ी कोई बात नहीं है थैंक्स फॉर वॉचिंग लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर